नमस्कार दोस्तों, अब तुम देख रहे हो बादशाह इलेक्ट्रॉनिक्स यूट्यूब चैनल। अब तक तुम मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए प्लीज़। अब देखिए दोस्तों, मेरे पास एक जियो का F120B मोबाइल है। इसमें IMEI कोड एवरेज होने से नेटवर्क का प्रॉब्लम आ गया है, नेटवर्क इश्यू है, इसमें नेटवर्क नहीं आया है। देखिए दोस्तों, ये हम IMEI कोड को कैसा रिप्लेस करना है, कैसा रिप्लेस में डाल देना है, अब मैं ये वीडियो में आपको बता दूँ। अब देखिए दोस्तों, हमारा ये F120B को फ्लैशिंग करने के लिए क्यू फ्लैश टूल यूज कर देना है। अब ऑलरेडी मैं क्यू फ्लैश टूल हमारे पीसी से कनेक्ट कर दिया है, इंस्टॉलेशन भी कर दिया है। करने के बाद ऐसा ओपन कर लेना है। इसके बाद में हम लोड कंटेंट में हमारा फाइल को सिलेक्ट कर देना है। देखिए दोस्तों, लोड कंटेंट में हमारा फाइल को सिलेक्ट कर जाता है। मैं हमारा फाइल को लोकल सी में सेलेक्ट कर दिया है, लोकल सी में जाना है। इसके बाद में F120 को सेलेक्ट करके हमारा फाइलवेयर में जाना है दोस्तों। इसमें कंटेंट को सेलेक्ट कर देना है। देखिए दोस्तों, कंटेंट को सेलेक्ट करके ओपन कर देना है। ऐसा करने के बाद हमारा मोबाइल को पीसी से कनेक्ट करने के लिए ये स्टार और हैश दोनों बटन को एक साथ प्रेस करके USB केबल लगा देना है। देखिए दोस्तों, मैं लगा के फिर मैं आपको बता दूंगा। ओके, देखिए दोस्तों, मैं पीसी से कनेक्ट कर दिया है मोबाइल को। ये थोड़ा टाइम लगेगा, 5 और 10 सेकंड टाइम लगेगा ये, फिर हमारे को वो कोड दिखाने के लिए। देखिए दोस्तों, कॉमन 15 में कनेक्ट हो गया है। अब कनेक्ट होने के बाद फिर हम डाउनलोड कंटेंट को सेलेक्ट करना है। देखिए दोस्तों, फ्लैशिंग सक्सेसफुल से हो रहा है। ओके, देखिए दोस्तों, हमारा फ्लैशिंग होना पूरा हो गया है, डन बोल कर आ गया है, फ्लैशिंग तो पूरा हो गया है। अब ये मोबाइल को फिर मैं ऑन करके आपको IMEI कोड रिपेयर हुआ कि नहीं कि मोबाइल ऑन होने के बाद फिर मैं आपको बता दूंगा। ओके, देखिए दोस्तों, हमारा प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गया है, नेटवर्क भी आ गया है, सिम कार्ड भी डिलीट भी हो गया है। हमारा IMEI कोड का एवरेज का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। ऐसा करने से, ओनली फ्लैशिंग करने से हमारा प्रॉब्लम सॉल्व होगा दोस्तों। ऐसा लेटेस्ट वीडियो स्कोर मैं आपके लिए लेकर आने वाला हूँ। उसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए प्लीज़। थैंक यू दोस्तों।